तो पूरा खुल लिया है, तो इसका ऐसे हम क्लीन करेंगे। ठीक है, तो अच्छे से मैं क्लीन कर लेता हूँ। क्लीन करने के बाद मैं दिखाता हूँ आपको। ठीक है, तो क्या करना पड़ेगा, ये जो लॉक जो रहता है, फैन लॉक जो रहता है, इसको प्लास्टिक निकाल के तो ऐसे कर सकते हैं। अगर ऐसे बाकी लगेगा मतलब ये को है तो ये वाला है यहाँ पे तो हम करेंगे यहाँ पे ये वाला क्लीन करके इसका भी ऐसे क्लीन करने के बाद ये वाशर लगाएंगे, दोनों तरफ वाशर लगा के इसका हम मोबिल लगाएंगे और ठीक हो जाएगा। तो पहले हम इसको क्लीन कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऐसे हम थोड़ा मोबिल लगाएंगे। ठीक है, तो गाइस ऐसे मोबिल लेके हमने यहाँ पे उसको फिटिंग कर दिया। आप ऐसे मोबिल फिटिंग ठीक है, तो मैं ऐसा लगाओ तो नीचे से लगा तो ऐसा प्रॉब्लम आता है, हमेशा नहीं आता है अंदर गिर जाने से, लेकिन कभी कभार ऐसा होता है। ठीक है, तो इस ये बात ध्यान में रखना है, ये खोल के ही सिर्फ ग्रीस देना है। तो ऐसे इसको खोल लेना है, सिर्फ ये साइड पे ग्रीस देना है।